नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप। आशा करती हूँ ठीक होंगे। वैसे तो सर्दी का मौसम चल रहा है, सर्दी खांसी बुखार सबको लगा ही है। ऐसे आज भी मेरी तबीयत ख़राब है, सर्दी हो गई है, खांसी आ रही है। इसके लिए मैं अपने लिए एक दवा बनाने जा रही हूँ, घरेलू नुस्खा, जो आप तक भी पहुँचाने की कोशिश कर रही हूँ। दोस्तों, ये नुस्खा ज़रूर अपनाएं यार आप। बहुत ही अच्छा, बहुत ही कारगर नुस्खा है ये, बहुत ही अच्छा साबित हुआ है, आजमाया हुआ नुस्खा है दोस्तों। सर्दी में अगर वैसे भी आप खाते हैं तो भी आपको सर्दी नहीं होगी। अगर सर्दी हो गई है तो भी आप इसको खाएं। और खांसी तो 100% तक गारंटी के साथ कहती हूँ, खांसी तो चली जाएगी। अगर पुराने से पुरानी खांसी है तो आपको 4-5 खुराक खाना है, 2-2 चम्मच दोनों टाइम। और अगर ऐसे अचानक में सर्दी हो गई, खांसी हो गई, तो आपको 2 ही खुराक में चली जाएगी। तो टेंशन ना लें। सर्दी हो गई अगर है तो मैं आपको बताती हूँ इसको कैसे बनाएंगे। तो मैं अदरक ली हूँ। अदरक को मैं थोड़ा जितना ली हूँ छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर ली हूँ, साफ़ कर ली हूँ। और एक गुड़ ली हूँ। तो अदरक को मैं बारीक पीस लूँगी, पानी नहीं डालना है दोस्तों, इसको पीस लेना है ऐसे। जितनी मात्रा में आपको अदरक लेना है और उतनी मात्रा में आपको गुड़ लेना है। अगर बच्चे को खिलाना है तो आप थोड़ा गुड़ की मात्रा ज़्यादा कर देंगे तो सही रहेगा, क्योंकि बच्चे थोड़ा अदरक कड़वा लगता है तो बच्चे लोग को खाने में थोड़ा दिक्कत होती है। इसके लिए आसानी से खा जाएंगे। मेरे भी बच्चे हैं, वो भी खा जाते हैं। अगर उन लोग को सर्दी होती है तो मैं बना देती हूँ, उनको भी आधा चम्मच सुबह शाम दे देती हूँ, आराम मिलता है उनको भी। बहुत ही अच्छे ये नुस्खा है, बहुत ही जल्दी फ़ायदा करता है दोस्तों। वैसे भी आपको लग रहा होगा मेरी भी आवाज़ चेंज लग रही है, जुकाम से बहुत परेशान हो, तो इसके लिए मैं बनाने जा रही हूँ। और आपको बताती हूँ कैसे इसको बनाते हैं। पहले मैं इसको अदरक को मिक्सर में पीस लेती हूँ। सिलबट्टा है तो सिलबट्टे में पीस सकते हैं, बस आपको पानी नहीं डालना है। इतना ध्यान रहे, आपको पानी नहीं डालना है, बस ऐसे ही पीसना है सूखा सूखा। तो चलो पीस के मैं दिखाती हूँ। देखिए कितने बारीक से मैंने इसको पीस लिया है, पानी नहीं डाला है। पहले ही बता दी थी आपको, पानी नहीं डालना है, बहुत ही बारीक पीसना है इसको। और बढ़ते हैं गैस की तरफ, अभी गर्म नहीं हुआ है। इसमें हम थोड़ा सा राई का तेल डालेंगे। हमें ओरिजिनल तेल डालना है, जो बाज़ार का तेल है वो नहीं। अगर आपके पास नहीं है ओरिजिनल तो डाल सकते हैं। थोड़ा सा हमें डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है। इसमें पानी था थोड़ा। देखिए तेल गर्म हो गया है। अब अदरक को अच्छी तरीके से पहले भून लेंगे। इसे भून लेना है, बढ़िया से एकदम भून लेना है अदरक पहले। लो फ्लेम पे भूनना है अदरक को। ये अदरक भून ली हूँ, अब इसमें गुड़ मिला देना है। देखिए हमारा मिश्रण धीरे तैयार हो रहा है, पक रहा है। आप इसे बच्चों को, बड़ों को, किसी को भी दे सकते हैं, बहुत ही फायदेमंद है।
पानी नहीं डालना इसमें, ऐसे ही पकाना है। देखिए बहुत ही बढ़िया से मिश्रण तैयार हो गया है दोस्तों। थोड़ा हमें इसको पकने देना है। देखिए कितना अच्छे से तैयार हुआ है। आप इसको एक बार ज़रूर आजमाएं। आपको कैसा फील हुआ, कैसा लगा, तो आप कमेंट करके ज़रूर मुझे बताएं दोस्तों। सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक ज़रूर करें मेरे चैनल को। तबीयत सही नहीं है, इसके लिए धीरे धीरे बोल रही हूँ। एक दो वीडियो में और धीरे धीरे बोल रही हूँ, उसके लिए माफ़ी चाहती हूँ। देखिए दोस्तों, मिश्रण हमारा बनके तैयार हो गया है। आपको सुबह शाम इसको खाना है। अगर बच्चे लोग को देना है तो आधा चम्मच दें। खाना खाने के बाद शाम को अगर सो रहा बच्चा तो उसको आधा चम्मच खिलाने, पानी नहीं पिलाएं। बड़े लोग भी ऐसे ही खाना 1 या 2 चम्मच खा लो, पानी नहीं पीना दोस्तों। सुबह को भी शाम को भी बहुत ही जल्दी फ़ायदा करता है, दवा से भी जल्दी। मैं तो आजमाई हूँ, मैं तो खाई हूँ, इसके लिए बता रही हूँ। गारंटी के साथ ठीक होता है। उतना सिरप नहीं फ़ायदा करेगा जितना खांसी के लिए नुस्खा फ़ायदा करता है दोस्तों। चलो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों। अगर मेरा नुस्खा कैसा लगा आपको कमेंट करके ज़रूर बताएं। बाय बाय दोस्तों, नमस्कार। आप इस नुस्खे को 3-4 दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं। अगर आपके पास फ्रिज है तो आप फ्रिज में इसको 1 हफ्ते तक रख सकते हैं। आपको जितने क्वांटिटी में बनाना है आप बना के रख सकते हैं। रोज़ रोज़ बनाने की झंझट भी नहीं होगी और ख़राब भी नहीं होता है। अगर फ्रिज नहीं है तो आप 3-4 दिन इसको रख सकते हैं ढक्कन लगा के, ये ख़राब नहीं होगा दोस्तों। और इसको सेवन करें, आपको बहुत ही जल्दी आराम मिलेगा। थैंक यू, धन्यवाद।